whooping कॉफ यानी पर्टुसिस है, उसको पर्टुसिस भी बोलते हैं। ये एक बीमारी है। सो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के वजह से होते हैं। बैक्टीरिया कॉज करती हैं। उस बैक्टीरिया का स्पेसिफिक नाम है कि बॉर्डेटेला पर्टुसिस। ये वूपिंग कॉफ एक तो हिस्ट्री और उसका इन्वेस्टिगेशंस करते हैं, जैसे कि ब्लड टेस्ट करते करते हैं, ब्लड कल्चर करते हैं, और नेजोफेरिंजियल स्वैब बोलते हैं, जैसे कि कोरोना टेस्ट में हम जैसे करते थे, स्वैब डाल के टेस्ट करते थे, उसी तरह के स्वैब टेस्ट करके पता चलता है हमको कि ये किस तरह का खांसी है, किस तरह के इन्फेक्शन की वजह से हुआ है। ये टेस्ट करने से हमें पता चलता है। ये वूपिंग कॉफ का ट्रीटमेंट आके एंटीबायोटिक देते हैं यूजुअली, और एंटीबायोटिक का कोर्स आके 5 to 7 days होता है। जब आप डॉक्टर के पास जाओगे, पहले वो डायग्नोज करेगा क्या बीमारी है करके। वंस द डायग्नोसिस मेड, दे विल स्टार्ट यू एन एंटीबायोटिक विच विल बी गिवन फॉर 5 to 7 days। वूपिंग कॉफ का बीमारी सबसे ज्यादा किसको आता है? ये मोस्ट कॉमनली यंगर चिल्ड्रंस, यानी कि लेस देन 1 year ऑफ एज मोस्ट कॉमन होता है। बच्चे को मोस्ट कॉमन होता है। प्रेग्नेंट वुमेन और एल्डरली अडल्ट को हो सकता है। और कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकता है इसमें? अगर ट्रीटमेंट नहीं करते, ऐसे ही छोड़ते हैं, तो कॉम्प्लिकेशन आके लंग्स में इन्फेक्शन हो सकता है, ब्रेन में फीवर चला जाता है उसके। अगर ब्रेन में चला जाएगा तो फिट्स आने की संभावना है। बॉडी में फुल इन्फेक्शन स्प्रेड हो जाएगा, सेप्सिस हो जाएगा, फिर आईसीयू में एडमिट करना पड़ेगा। प्रिवेंशन क्या है? तो लाइक जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है, किसी को भी खांसी या ज्यादा स्नीजिंग होता है, तो उनके पास मत जाएगा। अगर उनको खांसी है या कुछ स्नीजिंग ज्यादा होता है, तो उनको मास्क पहनने के लिए बोलेगा। दिस इज अ वेरी गुड प्रिवेंशन। एंड उसका वैक्सीनेशन है विच प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन प्रिवेंशन। वैक्सीनेशन, दो तरह के वैक्सीनेशन है, एक है टी टैप और एक है डी टैप। सो ये वूपिंग कॉफ, खाली खांसी, ये इट स्प्रेड्स व्हेन इन्फेक्टेड पर्सन coughs और sneeze। अगर कोई किसी को भी ये बॉर्डेटेला पर्टुसिस का बीमारी, वूपिंग कॉफ का बीमारी हो गया है, अगर वो खांसी करने पे, छींक करने पे या आपसे बात करने पे आपको ये इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकती है, और आपका इम्यूनिटी बहुत कम होगा तो आपको इजीली आ सकती है।